Students, very good morning to all of you. Very slowly you are entering in the class. What happened? Chali, anyhow. So yesterday we have started with our axioms, Euclid's axioms, with the definition of the Euclid's axiom. Let us continue from there out. So first axiom that we were doing. Things which are equal to the same thing are equal to one another. It has been done, na? So now next axiom that we will start. Just a minute, wait. Next axiom is, if equals are added to equal, then whole are equal. Firstly, magnitude of the same things can be compared and added and subtracted. Magnitude of the different things can't be compared like this. अब आप एक चीज आप याद रखोगे, सबसे पहले इसका मीनिंग समझो. Equals are added to equal, then whole are equal. This axiom can be applied only we are talking about the you can say same kind of things. That means I can add 1 liters to 2 liters. I can't add 1 liter with 2 grams. सबसे पहले जो है वो addition जो है वो same type of things में होती है. If we do the comparison also, that also be done with the same kind of things. That means we can't compare angle with the triangle. हम angle को triangle के साथ नहीं compare कर सकते. So equals are added to equal, then whole are equal. So jin equals ki hum baat kar rahe hain, they should be of the same category. They can be numbers, they can be triangles, so they can be anything, right? But they should be of the same category. But he wants to say equals are added to equal, then whole are equal. So let me explain it by taking an example. Suppose Shyam's score in a match is equal to Ram's score. किसी मैच में शाम का स्कोर राम के स्कोर के इक्वल है, राइट? अगर इसमें हम सेम चीज ऐड कर दें, मान लो मैंने 5 ऐड किया, 5 प्लस शाम्स स्कोर इज इक्वल टू 5 प्लस राम्स स्कोर, देन विल द रिजल्ट बी चेंज्ड? अगर शाम का स्कोर राम के स्कोर के इक्वल है और उसमें इक्वल चीज ऐड हुई तो क्या रिजल्ट चेंज होगा? सचिन ने एक मैच में 100 रन स्कोर किया, उधर से मान लो आप किसी और टीम का कोई बंदा ले लो, गिलक्रिस्ट ले लो, उसने भी 100 स्कोर किया एंड उन दोनों के स्कोर में 5-5 ऐड हो गया, दोनों के स्कोर कोई चेंज होंगे? तब भी इक्वल ही रहेंगे ना. सो इफ इक्वल्स आर एडेड टू इक्वल्स, देन द होल रिजल्ट विल ऑलवेज बी इक्वल. Equals are added to equals, then the whole result will remain the equal. This is the second axiom of the Euclid that we are doing, right? Come to the third axiom. Example I have explained, whatever I have written on the you can say notes. Let us start with the next axiom, that is third axiom. If equals are subtracted from equals, the remainders are equal. If equals are subtracted from equals, the remainders are equal. See how. Take any two things which are equal. I am taking Rita's age equal to Seema's age. Rita's age is equal to Seema's age. मान लो रीटा भी 70 years की है और सीमा भी 70 years की है.
So when I subtract, same thing. That means suppose 5, I am subtracting from Rita's age. And again 5, I am subtracting from Seema's age. Then the whole, the remainder. यहाँ पे remainder होगा. Remainder means बचा हुआ. Remainder will remain equal. If equal are subtracted from equals, the remainder are equal. अब एक चीज याद रखना, अगर मैं इसमें से 7 subtract करूँ, उसमें से 5 subtract करूँ, फिर axiom hold नहीं करेगा. Axiom says equals should be subtracted from equal. और एक बात और, अगर रीटा और सीमा की एज आपस में ही नहीं इक्वल, फिर नहीं रिजल्ट होल्ड करेगा. पहले दो चीजें इक्वल होनी चाहिए, फिर उसमें से दो इक्वल सब्ट्रैक्ट होंगे, देन द रिजल्ट विल रिमेन सेम. हु सेज दिस? आई एम नॉट सेइंग दिस, यूक्लिड सेज दिस, दैट व्हेन इक्वल्स आर सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम इक्वल्स, द होल इज, सॉरी, द रिमाइंडर इज ऑलवेज ऑलवेज इक्वल. कमिंग टू द नेक्स्ट, नेक्स्ट इज things which coincide with each other are equal to each other. Things which coincide with each other are equal to each other. Let me tell you, let me explain how. Things which coincide with each other are equal to each other. सबसे पहले जो चीजें कॉन्साइड कर जाती हैं वो एक दूसरे के इक्वल होती हैं. आप अपना एक हैंड एक छोटे से बच्चे के हैंड के ऊपर रखो, कभी कॉन्साइड नहीं करेंगे. कॉन्साइड का मतलब क्या होता है? सुपरपोज, पूरी तरह से एक दूसरे को कवर करना. एक अपना हैंड लो, एक छोटे से बच्चे का हैंड लो, दोनों को ऊपर रखो, दे विल नेवर सुपरपोज ईच अदर. बट वेन यू कीप वन ऑफ योर हैंड ऑन द अनदर ऑफ योर हैंड, दे आर गोइंग टू कॉन्साइड विद ईच अदर. Why so? Because they are equal. So if the two things, they are going to coincide, then it will definitely happen that they will equal. So things which coincide with each other, they are always, always equal. This is also known as rule of superposition. Superposition means when we superpose one thing on the other. सबसे पहले हमने क्या किया? एक चीज को दूसरी चीज के ऊपर रखा, superpose किया. ठीक है, फिर हमने देखा कि वो कंसाइड कर रही है. फिर हमने देखा ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ बिकॉज दे आर इक्वल. सो थिंग्स विच आर कंसाइड विद ईच अदर, विच कंसाइड विद ईच अदर, ऑलवेज इक्वल. यू टेक अ पैकेट ऑफ बिस्किट्स, राइट? यू टेक वन ऑफ द बिस्किट फ्रॉम द पैकेट एंड अनदर बिस्किट एंड कीप देम ऑन ईच अदर, दे आर डेफिनेटली गोइंग टू कंसाइड ईच अदर. देखो ये जो कंसाइड का कॉन्सेप्ट है, ये बिस्किट पैक करने वालों की कितनी हेल्प करता है, क्योंकि सारे बिस्किट्स एक दूसरे को कंसाइड कर रहे हैं, इसलिए बड़ा अच्छा पैकेट बन जाता है. अगर एक बिस्किट छोटा, एक मोटा, एक बड़ा, एक ज्यादा बड़ा हो, तो पैकेट की पैकिंग जो है, इट विल बी डिफिकल्ट. सो व्हेन द थिंग्स कंसाइड विद ईच अदर, देन दे विल ऑलवेज ऑलवेज इक्वल. दिस इज द नेक्स्ट यू कैन से एक्सियम दैट वी आर डिस्कसिंग फ्रॉम यूक्लिड्स पॉइंट ऑफ व्यू, राइट? सो द नेक्स्ट दैट fifth axiom that we are going to start with. Fifth axiom. Yes. The whole is greater than the part. ये चीज, इस चीज में इतनी सच्चाई, जितनी भी मैं बातें कर रही हूँ उनमें बहुत, उसमें 100% सच्चाई है. आप उसको डिनाई नहीं कर सकते. Nothing is there which can disprove that, right? So I am saying that the whole is greater than the part. Let me explain that how the whole is greater than the part. Suppose you are buying something from market and you are packing it in bag. So I'm writing here, weight of bag is equal to weight of vegetables plus weight of grocery plus weight of, you can say, household things. एक बंदे ने कुछ वेजिटेबल्स बाय करी मार्केट से, कुछ ग्रोसरी बाय करी मार्केट से और कुछ हाउस होल्ड चीजें बाय की. उसने सभी चीजों को बैग में डाल दिया, तो बैग का जो वेट है वो इन सब के वेट के सम के इक्वल होगा. दिस इज होल, दीज आर पार्ट्स.
is greater than the part. If someone is asking you, can you say that the weight of bag will be greater than the weight of vegetable? Yes. Can you say that the weight of bag will greater than weight of grocery? Definitely. Can you say that the weight of the bag is greater than the weight of the household things? Yes. Why so? Because there is general rule, there is general notion, there is general, you can say, universal truth that whole is greater than the part. जब आप सारी चीजों को इकट्ठा कर लोगे तो वो छोटी छोटी चीजों से बड़ी होगी. ये तो जनरली हो गया ना. मैथमेटिकली देखें, अगर 5 को मैंने सपोज ब्रेक किया 3+2 में, ठीक है, 5 इज होल, दीज आर द पार्ट. 5 इज ग्रेटर देन 3 एंड 5 इज ग्रेटर देन 2 एज वेल. व्हाई सो? बिकॉज़ होल इज ऑलवेज ऑलवेज ग्रेटर देन द पार्ट, राइट? चलिए नेक्स्ट. थिंग्स which are double of the same thing, things which are double of the same thing are equal to one another. Things which are double of the same thing are equal to one another. Let me explain it. Things which are double of the same thing. Meenu's salary is equal to Renu's salary. Meenu ki salary Renu ki salary ke equal hai, theek hai? Unko khush, unko fatafat se ek message aata hai company ki taraf se ki aap dono ki salary double kar di. Two times Meenu's salary then definitely equal to two times Renu's salary. टू टाइम्स मीनू सैलरी इज इक्वल टू, अगर मीनू की सैलरी 5000 है, रेनू की भी 5000 है, दोनों की सैलरी को डबल किया गया तो वो भी इक्वल होगा, दैट मींस 10,000. बट इट विल हैपन ओनली इन द केस व्हेन वी आर टेकिंग द इक्वल थिंग्स. इक्वल थिंग्स का डबल भी इक्वल होता है. नेक्स्ट हमारा एग्जाम है, हाफ ऑफ इक्वल्स आर ऑलवेज इक्वल. लेट मी एक्सप्लेन. क्वांटिटी ऑफ वॉटर इन jug A is equal to quantity of water in jug B. अगर दो जग है हमारे पास, दोनों में वॉटर की क्वांटिटी जो है वो सेम है, दोनों में वॉटर की क्वांटिटी जो है वो सेम है. अगर हाफ कर दिया जाए, हाफ ऑफ द क्वांटिटी ऑफ वॉटर ऑफ जग A, दिस विल डेफिनेटली इक्वल टू half of quantity of water in jug B, right? So इनको हम थोड़ा सा you can say briefly सीखें जरा. हमने अभी तक कैसे exam, कौन से exam के which exams are related, मतलब like we can learn them easily, they are of the same category. Equals are added, पहली बात की थी, subtracted, doubled, half, then result remains same. Result remains the same. ये चार एग्जाम थोड़े मतलब सारे आपस में जो हैं वो मिलते जुलते हैं, ठीक है? तीन थोड़े डिफरेंट हैं, मतलब अलग हैं. वो तीन कौन से हैं? थिंग्स इक्वल टू सेम थिंग्स वाला, थिंग्स इक्वल टू सेम थिंग आर इक्वल, ये थोड़ा डिफरेंट है. होल इज ग्रेटर देन पार्ट, ये अलग हुआ. Whole is greater than part. Things which coincide with each other. Things which coincide with each other are equal. इस तरह से आपको इनको लर्न करना है. मैंने सीक्वेंस में करवाया जैसे बुक में लिखे हुए हैं, राइट?
पर याद करने का तरीका क्या है, ये सारे एक जैसे हैं। ऐड करो इक्वल्स में, कुछ इक्वल ऐड करो, इक्वल में से इक्वल सब्ट्रैक्ट करो, इक्वल में इक्वल को डबल करो, उनको हाफ करो, रिजल्ट हमेशा सेम रहता है। ये तीन अलग है, इक्वल्स आर थिंग्स विच आर इक्वल्स टू द सेम थिंग्स आर इक्वल, होल इज ग्रेटर देन द पार्ट, थिंग्स विच कोइंसाइड विद ईच अदर आर इक्वल टू ईच अदर। यस यस अर्शदीप, व्हाट डू यू वांट टू से? मैम जो थर्ड वाला है थिंग्स विच कंसाइड ईच अदर में, मैम अगर हम एक क्यूब ले और एक क्यूबॉइड ले, वो दोनों एक दूसरे को कंसाइड कर रहे हैं पर इक्वल नहीं होंगे। कंसाइड करने का मतलब बच्चे पता क्या होता है, कंसाइड करने का मतलब अगर आप, मैं वैसे प्लेन फिगर्स की बात कर रही हूँ ना, जैसे हैंड्स की बात की, यू आर टॉकिंग अबाउट सॉलिड, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट सॉलिड दे शुड टोटली फिट इन ईच अदर, वो एक दूसरे को फिट करें एक दूसरे में, तब हम कहेंगे कि वो कैसे, ये जो सुपरपोजिशन का और ये जो कोइंसाइड का कॉन्सेप्ट है, इट हैपेंस इन द केस ऑफ प्लेन फिगर्स। एम आई क्लियर? यस मैम। आपको पता है हमने कॉन्ग्रेंसी का कॉन्सेप्ट किया था, हमने ट्राइंगल्स की कॉन्ग्रेंसी की, क्यों? क्योंकि कॉन्ग्रेंट कब होते हैं, जब कोइंसाइड हो जाते हैं। हमने स्क्वेयर्स की कॉन्ग्रेंसी की, कैसे, दो स्क्वेयर एक दूसरे के ऊपर रखे एक जैसे हैं, दैट मीन्स दे आर कॉन्ग्रेंट। हमने पैरलोग्राम ये वो सबकी कॉन्ग्रेंसी की, क्या हमने क्यूब की, क्या हमने दो क्यूबॉइड की कॉन्ग्रेंसी की? नहीं, क्योंकि ये जो सुपर पोजिशन और कॉन्साइड करने का कॉन्सेप्ट है, इट हैपेंस इन द केस ऑफ प्लेन फिगर्स। अर्शदीप, एम आई क्लियर टू यू? यस मैम। हाँ जी गुरपाल, व्हाट डू यू वांट टू आस्क? मैम होल इज ग्रेटर देन पार्ट, मैम ये समझा दो। होल इज ग्रेटर देन पार्ट, आप कभी मार्केट में सामान लेने गए हो गुरपाल? बहुत सियाने बच्चे हो, करते होगे घर का काम। यस मैम। तो आपने उसको बोला कि मेरे को थोड़ा सा मतलब ग्रॉसरी का सामान दे दो, थोड़ी वेजिटेबल दे दो, थोड़ा सा मुझे स्टेशनरी का सामान दे दो, उसने अलग अलग सारी चीजों का वेट किया और आपके बैग में डाल दिया। तो अगर वो बैग का वेट करे और ग्रॉसरी का इंडिविजुअल वेट करे, तो किसका वेट ज्यादा होगा? ग्रॉसरी का। ग्रॉसरी का? ग्रॉसरी का। ग्रॉसरी का वेट ज्यादा होगा। एक तरफ बैग है जिसमें ग्रॉसरी भी है, वेजिटेबल भी है और हाउस होल्ड थिंग्स भी है, दूसरी तरफ अकेली ग्रोसरी है। बैग का, बिकॉज होल इज ऑलवेज ग्रेटर देन पार्ट। इफ आई स्प्लिट 5 इनटू 2 पार्ट्स, 5 इज इक्वल टू 3 प्लस 2, देन 5 इज होल आंसर एंड 3 एंड 2 आर द पार्ट्स, 5 विल बी ग्रेटर देन 3, 5 विल बी ग्रेटर देन 2। इज इट ओके? यस मैम। These are known as Euclid's axiom. Paper में आ जाता है, state any two Euclid's axiom by giving suitable example. तो मैंने आपको एग्जाम्स भी करवाए हैं, साथ साथ उनके एग्जाम्पल्स भी दिए हैं, स्क्रीन आपके साथ शेयर की है, स्क्रीनशॉट लो, जैसे भी करो, यूट्यूब लेक्चर देखो बाद में, आपने नोट्स अकॉर्डिंगली ही बनाने हैं, ठीक है? चलिए, सो दिस इज ऑल अबाउट एग्जाम्स। नाउ यू कैन ओपन अप योर बुक्स एट पेज नंबर 82। नाउ मैंने बोला आपको यूक्लिड ने तीन चीजें बताई थी, डेफिनेशंस, ओके, एग्जाम्स सेकेंड थिंग, एंड नाउ द नेक्स्ट वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद पोस्टुलेट्स। Postulates. कुछ postulates Euclid ने बताए, let us share them. Just a minute. So yesterday when we discussed the definition of the axioms, is it visible to you people? Yes, anyone can tell me? Just a minute, wait.